गाइस, मैं आपको रियल फूल्स वालों की 2 वीडियो क्लिप प्ले करके दिखाता हूँ। बहुत गर्मी है तेरे में। गर्मी देखी कहा तूने। क्लिप बी। गरम हवा का पहला झोंका। क्लिप ए में फनी साउंड्स को जैसे तैसे यूज किया गया है और क्लिप बी में इनको परफेक्टली यूज किया गया है। अब आप ही बताओ कौन सी वीडियो वायरल जाएगी? सिंपल सा आंसर है क्लिप बी। अगर रियल फूल्स वाले अपने शॉर्ट्स में इन फनी साउंड्स को क्लिप ए की तरह यूज करते तो ना ही उनका एक भी शॉर्ट्स वायरल जाता और ना ही 53 मिलियन सब्सक्राइबर्स हो पाता। तो अगर आप भी अपने कॉमेडी वीडियोस में इन फनी साउंड इफेक्ट्स को अच्छे से यूज करके अपनी हर शॉर्ट्स को वायरल करना चाहते हो तो इस वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा। नाउ सबसे पहले बात करते हैं फनी साउंड इफेक्ट्स होता क्या है। फनी साउंड इफेक्ट्स वो बैकग्राउंड म्यूजिक होता है जो किसी भी कॉमेडी वीडियो को 10 गुना ज्यादा फनी बना देता है। ये साउंड इफेक्ट्स वीडियो देखने वाले के माइंड में लाफिंग वाले हार्मोन को ट्रिगर कर देता है और हम ना चाहते हुए भी हंसने लगते हैं। जैसे एक आदमी गिर रहा है, इसके सिंपल से गिरने के वीडियो को देखकर शायद आप नहीं हंसोगे, पर अगर उसमें फनी साउंड इफेक्ट्स को परफेक्टली यूज किया जाए तो वीडियो कैसी लगेगी आप ही देखो। सिंपल भाषा में कहे तो फनी साउंड इफेक्ट्स आपकी कॉमेडी वीडियो की जान है। इसका सही से यूज आपकी वीडियो को सुपर फनी बना देती है और अगर गलत यूज हो जाए तो हंसने के बजाय पब्लिक बोलेगी ये क्या है। लेकिन सबसे पहले ये जान लेते हैं कि इन फनी साउंड इफेक्ट्स को डाउनलोड कहाँ से करना है। तो मैंने इस पर 2 वीडियो बना रखी है, आप वहाँ से सभी ट्रेंडिंग फनी साउंड्स को डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड करने से पहले वीडियो देखकर सभी के नाम नोट कर लेना, क्योंकि वीडियो एडिटिंग के टाइम इन फनी साउंड्स को ढूंढने में बहुत टाइम बर्बाद होता है। नाम नोट कर लेने पर क्या होगा, एडिटिंग के टाइम सर्च करने पर आराम से मिल जाएगा। अब चलिए जानते हैं 5 ऐसी बिग मिस्टेक्स के बारे में जो हर न्यू क्रिएटर फनी साउंड इफेक्ट्स को डालते वक्त करते हैं और कैसे उनसे बचा जाए। मिस्टेक नंबर 1, ओवर यूज। कुछ लोग सोचते हैं जितना ज्यादा साउंड उतनी ज्यादा हंसी, रियलिटी उतना ही सिरदर्द होता है। भाई, साउंड इफेक्ट्स मसाले की तरह होता है, बहुत डालोगे तो व्यंजन बनेगा, नहीं तो विनाश होगा। मिस्टेक नंबर 2, रॉन्ग टाइमिंग। जरा इस क्लिप को देखो। बड़ा जल्दी बता दिया भाई। बंदा गिरता है, साउंड 2 सेकंड बाद आता है। साउंड इफेक्ट का टाइमिंग सही ना हो तो वीडियो की वाट लग जाती है। सेम क्लिप को दोबारा देखिए। बड़ा जल्दी बता दिया भाई। सही टाइमिंग, सही पंच। टाइमिंग मतलब एकदम माइक्रो सेकेंड का गेम है। जैसे पंच लाइन आए वैसे ही साउंड हिट होना चाहिए। मिस्टेक नंबर 3, रॉन्ग मैच। गलत साउंड का इस्तेमाल। जरा इस क्लिप को देखिए। अब आप ही सोचो, कोई गुस्से में बोल रहा है और पीछे से आ रहा है पुई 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 पुई। कितनी ऑकवर्ड फीलिंग आती है ना। इसलिए सीन को समझिए और फिर साउंड लगाइए। मिस्टेक नंबर 4, बैड वॉल्यूम मिक्सिंग। कुछ लोग साउंड ऐसे डालते हैं जैसे बम फोड़ रहे हो, ना डायलॉग समझ में आता है ना जोक सही हिट होता है। इसलिए साउंड इफेक्ट्स के वॉल्यूम को बैलेंस रखिए जिससे डायलॉग भी सुनाई दे और साउंड भी। मिस्टेक नंबर 5, रिपीटेशन। एक ही साउंड बार बार यूज करना। अगर हर जोक के बाद यही बॉइंग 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 तो लोग हंसेंगे नहीं, म्यूट कर देंगे। इसलिए हर सीन को नया स्वाद दीजिए, साउंड को फ्रेश रखिए। तो गाइस, फनी साउंड इफेक्ट्स को यूज करते समय इन 5 बातों का ध्यान रखना चाहिए, वरना आपकी वीडियो कॉमेडी से ज्यादा ट्रेजेडी बन जाएगी। तो गाइस, वीडियो अगर आपको पसंद आया तो कोई साउंड मत लगाइए, सीधे लाइक और सब्सक्राइब ठोक दीजिए और एक ब्यूटीफुल कमेंट कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी न्यू टॉपिक के साथ। तब तक कॉमेडी कीजिए, कॉमेडी बनाइए और लाइफ में हैप्पी रहिए। अच्छा हाँ, अगर आपको अपने मोबाइल से हाई क्वालिटी वॉइस जनरेशन करवाना है तो ऊपर जो वीडियो चल रही है वहाँ पर क्लिक कर दीजिए। मैं आपसे वहीं मिलूंगा। बाय।